दराटे काट रही है ओम फट स्वाहा। सब अलग अलग है। चिंता मत करिए, जो होगा खुदा निकालेगा। तुम्हारे खाने से नहीं होगा, विशाल भोला का। पढ़ाओ तेजी, सुनाओ तेजी। तुम पढ़ाओ, तुम करते हो ना। अरे पढ़ो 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 भाग गया। हे प्रश्न करने वाले महाशय, आपकी सोची अभिलाषा पूरी होगी, नए नए रास्ते भी खुलेंगे, कारोबार में तरक्की होगी, इस वर्ष घर में कोई मांगलिक कार्य भी होगा। ब्याह हुआ है कि आप पक्का? जो कार्य करें अपनों से बड़ों से पूछ कर करें तो आपके हित में होगा। जो कार्य करें सोच समझ कर करें तो अच्छा होगा। आप बात विवाद से बचें, क्रोध ना करें। आप इसके शांति के लिए एक हनुमान जी का अष्ट धातु 15 यंत्र की अंगूठी धारण किए रहें। इससे क्रोध शांति होकर अधिकार में सफलता प्राप्त होती रहेगी और जीवन आपका सुख शांति में व्यतीत होगा। अब आपको अंगूठी लेनी पड़ेगी, इसमें लिखा है। अब आपको अंगूठी लेनी पड़ेगी अष्ट धातु की। हाँ, अष्ट धातु की अंगूठी हम पहनते नहीं।